हेलो गाइस। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा, अब बाज़ारों में और बहुत ही जगह में चिकन और नॉनवेज बहुत सारी चीज़ें नहीं मिल रही है। इसका कारण यह है कि सरकार ने अब बिना लाइसेंस वालों पे, बिना लाइसेंस लिए जो नॉनवेज बांटते थे या फिर काटते थे, उन लोगों पे कार्रवाई करना स्टार्ट कर दिया है। इसका मेन रीज़न यही है, पर ये ज़्यादा दिन के लिए नहीं होगा शायद से, क्योंकि सरकार अब बहुत जल्द सभी को लाइसेंस देने वाली है। अब ये सब असल में इसलिए किया जा रहा है क्योंकि सरकार को पैसा चाहिए। अब वो एक एक पॉइंट देख रही है कि कहाँ से पैसे आएंगे। वैसे डरने की कोई बात नहीं है। यो